अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूं आसिफ अली और आप देख रहे हैं आसिफ अली टीवी। दोस्तों, आजकल के जदीद दौर में अमीर लोग हमें ज़्यादा मुतासिर नहीं करते क्योंकि ये किस्सा पुराना हो चुका है। जेफ बेज़ोस, बिल गेट्स, मार्क ज़करबर्ग, ये सब दुनिया के अमीर तरीन इंसान हैं, मगर जब हम बात अमीर तरीन जानवरों की करें तो ये यकीनन एक मुज़ाहिका खेज़ बात होगी क्योंकि कुछ नवाबजादों और उमरा ने अपनी दौलत का एक कसीर हिस्सा अपने पेट्स यानी कुत्तों और बिल्लियों के नाम लगवा रखा है। और इन बेज़ुबानों के पास इतनी दौलत है कि जितनी एक मल्टी मिलियनर के पास भी नहीं होती। दुनिया के चंद अमीर तरीन जानवरों में से चंद के पास ये दौलत इन्हें विरासत में मुंतकिल हुई है, जबकि बाकी मादा ने यह दौलत मार्केटिंग या एक्टिंग से इकट्ठी की है। तो आइए चंद अमीर तरीन जानवरों का जायजा लेते हैं। नंबर 5, गंथर फोर। दोस्तों, गंथर फोर नाम का ये पेट दरअसल जर्मन शेपर्ड नस्ल का एक कुत्ता है। ये छोटे मोटे डॉग हाउस की बजाय इटली के शहर टस्कनी में अपने शानदार विला में रहता है। इसे दुनिया का सबसे अमीर तरीन कुत्ता भी समझा जाता है क्योंकि इसके लाइफस्टाइल में बड़े बड़े महलात, दुनिया की महंगी तरीन ग़िज़ाएँ और लैम्बोर्गिनीज़ शामिल हैं। इसकी ज़िंदगी का एक आम दिन भी बहुत गैर मामूली होता है। बड़े बड़े अजीम शान महलात में आमद, लग्जरी कारों की सैर और सुलझा हुआ तरबियत याफ्ता स्टाफ इसे हमेशा से ही मुनफरिद बनाता है। अब आप सोच रहे होंगे कि इस हैवान के पास इतनी दौलत और ऐशो आराम आखिर कहाँ से आन टपका। दरअसल इसका बाप गंथर 3 जर्मनी की नवाब बेगम कार्लोटा का लाडला पेट था, जिसने मरने से पहले अपनी दौलत से $80 मिलियन यानी 11 अरब 36 करोड़ रुपए विरासती तौर पर इससे मुंतकिल किए। गंथर 3 के मरने के बाद ये दौलत इसके बेटे गंथर 4 को मुंतकिल हो गई। गंथर 4 के केयरटेकर्स ने इस वेल्थ को इन्वेस्ट कर दिया जो बढ़कर $400 मिलियन यानी तकरीबन 57 अरब रुपए बन गई। यूं अब गंथर 4 57 अरब रुपयों का मालिक है। अब गंथर 4 की पूरी दुनिया में बड़े बड़े महलात हैं। ये रोजाना खाने में कैवियर खाना पसंद करता है। अपने कीमती से कीमती गाड़ियों में ये मुख्तलिफ बंगलों में घूमता है। इसका ख्याल करने के लिए और उसके क़याम ताम की जिम्मेदारियां संभालने के लिए हर वक्त के इर्द गिर्द खिदमतगारों और इसकी मेड्स का रश रहता है। इसके केयरटेकर्स इसकी दौलत को रियल एस्टेट में इन्वेस्ट करते हैं। ये मियामी में मशहूर तीन हॉलीवुड एक्टर सिल्वेस्टर स्टालोन का मैंशन भी $25 मिलियन के एवज खरीद चुका है। नंबर 4, ग्रम्पी कैट। दोस्तों, इस ग्रम्पी कैट का नाम टार्टार सॉस है। ये बिल्ली एक मशहूर अमेरिकन इंटरनेट सेलिब्रिटी है। इस बिल्ली की खास बात और इसकी वजह शोहरत इसके चेहरे के गुस्से वाले तासरात है, जिस वजह से इसके अजीबोगरीब मीम्स इंटरनेट पर बहुत शोहरत रखते हैं। ये ग्रम्पी कैट $100 मिलियन यानी लगभग 14 अरब रुपयों की मालकन है। ये बिल्ली सोशल मीडिया पर इतनी एक्टिव है कि वो माहाना करोड़ों रुपए कमाती है। साथ ही साथ ये अपनी एक मूवी ग्रम्पी कैट्स वर्स्ट क्रिसमस एवर में भी अपने फन के जोहर दगा चुकी है, जिसमें इनकी आवाज को यूरबी प्लाजा ने पेश किया था। नंबर 3, टिंकर। दोस्तों, इस बिल्ली की कहानी बहुत ही ज़्यादा इमोशनल है। इसका नाम टिंकर है। एक दिन खाने की तलाश में लंदन की सड़कों पर आवारा घूम रही थी। वहीं सड़कों पर बेयारो मददगार घूमते हुए इसे खुदातर्स औरत ने देखा। इस औरत का नाम रिट लेन था। ये खातून बहुत ही ज़्यादा मालदार होने के साथ साथ पेट लवर भी थी। इसने बिल्ली पर तरस खाया और इसे अपने साथ अपने घर ले गई और इसे अपने साथ अपने बड़े आलीशान बंगले में रख लिया। कुछ अरसे बाद इस खातून का इंतकाल हो गया, मगर कौन इस बिल्ली को बताए ये औरत मरने से 4 माह पहले एक वसीयत के जरिए सब कुछ इस बिल्ली के नाम कर गई थी और पलक झपकते ही ये बिल्ली मल्टी मिलियनर बन गई। जब लोगों को बिल्ली की फॉर्चून का अंदाज़ा हुआ तो हर कोई इसे गोद लेना चाहता था, मगर खातून मरने से पहले ही इसके केयरटेकर्स और बॉडीगार्ड का इंतजाम कर गई थी। अब ये बिल्ली बॉडीगार्ड्स के साथ घर से बाहर निकलती है। नंबर 2, गीगो। दोस्तों, अमीर तरीन जानवरों की फहरिस्त में सिर्फ कुत्ते और बिल्लियाँ ही शामिल नहीं, बल्कि इसमें गीगो नामी मुर्गी भी शामिल है। ये मुर्गी कोई आम मुर्गी नहीं बल्कि एक करोड़पति मुर्गी है। इस मुर्गी के मालिक का नाम माइक ब्लैकवेल है, जो एक बहुत बड़े पेट लवर हैं, मगर इन्हें सबसे ज़्यादा उल्फत अपने इस गीगो नामी मुर्गी से है। अपनी वाइफ की वफात के बाद माइल्स ने अपनी ज़्यादातर प्रॉपर्टी अपनी गीगो हैन के नाम करने का ऐलान किया। ब्लैकवेल के पास इस वक्त करोड़ों की प्रॉपर्टी और बैंक बैलेंस था। इनकी वफात के बाद गीगो $10 मिलियन यानी लगभग 1.5 अरब रुपयों की मालकन बन गई। अब देखना यह है कि ये रकम गीगो खर्च कैसे करती है, मगर एक बात तो तय है कि गीगो दुनिया का अमीर तरीन पेट है।
नंबर 1, कॉन्चिता। दोस्तों, ये कॉन्चिता नामी कुत्ता भी कोई आम कुत्ता नहीं है, बल्कि इसके बारे में कहा जाता है कि ये दुनिया का सबसे ज़्यादा लाडला पेट है। इसकी ऑनर मियामी ने अपनी वफात से पहले यानी साल 2010 में इसके नाम $3 मिलियन के फंड्स और $8.3 मिलियन का मियामी बीच पर वाक़या बंगला इसके नाम कर दिया था। यूँ अब ये कुत्ता $11.3 मिलियन यानी 1 अरब 17.5 करोड़ की प्रॉपर्टी का मालिक है। कॉन्चिता अपने चाहने वालों में द बॉस के नाम से भी जाना जाता है। इसके गले में एक खूबसूरत कीमती मोतियों की माला भी डाली गई है। साथ ही साथ एक खूबसूरत डिज़ाइनर बिकनी, फ्रांसीसी नेकलेस और लुइस विटॉन का बैग भी जेबतन करवाया गया है। इसे मियामी नाइट क्लब्स में जाना और खूबसूरत रेड बिस्तर पर सोना बेहद पसंद है। दोस्तों, आज की वीडियो बस यहीं तक थी। उम्मीद है आपको पसंद आई होगी। अपनी राय का इज़हार कमेंट सेक्शन में लाजमी कीजिएगा। अगर आपने अब तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से कर लें, क्योंकि हम आपके लिए ऐसी दिलचस्प वीडियोज़ लेकर हाजिर होते रहा करेंगे। मिलते हैं एक नई वीडियो के साथ। अपना बहुत सा ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।